अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं मज़ेदार से चिकन बॉक्स पैटी। तो सबसे पहले हम इसकी डो तैयार करेंगे इसकी पैटी की शीट के लिए, जिसके लिए हम 2 कप मैदा ले रहे हैं और 1 टेबल स्पून के करीब हम नमक लेंगे और इसको नॉर्मल आटे की तरह गूंद लेंगे। नॉर्मल आटे की तरह से मुराद हम इसका आटा थोड़ा सख्त हार्ड गूंदेंगे ताकि हमारी शीट ख़राब ना हो, क्योंकि नरम आटे से हमारे जो पैटी की जो शीट है वो ख़राब हो जाएगी। तो हमारा आटा तकरीबन गूंद चुका है। अब हम इसको 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे। ये हमने चिकन तकरीबन आधा किलो ली है। इस आधा किलो चिकन को हमने रात में मैरिनेट कर लिया था ताकि ये अच्छे से मसाला इसके अंदर जज़्ब हो जाए। हमने इसके अंदर 1 टेबल स्पून के करीब लाल मिर्चें, 1 टेबल स्पून के करीब काली मिर्चें, नमक, 1 टेबल स्पून के करीब ज़र्दे का रंग, सॉस, चिल्ली सॉस और भुना हुआ ज़ीरा थोड़ा सा और नींबू डाल के मैरिनेट कर लिया था रात भर के लिए। अब हम इसको पका के इसके मोटे मोटे रेशे कर लेंगे। ये हमने चीज़ स्लाइस लिया है। ये चीज़ स्लाइस जब हम पैटी रेडी करेंगे तो हम उसके फिलिंग में डालेंगे। चले अब हम पैटी की शीट तैयार करते हैं। लोइयाँ बना ली हैं आटे की। अब हम इसको एक एक करके इसकी छोटी छोटी रोटी बनाते जाएंगे और इसकी लेयर लगाते जाएंगे ऑयल के साथ। तो हम रोटी बेलते जाएंगे और एक एक करके इसके ऊपर दूसरी रोटी की लेयर लगाते जाएंगे। ये हमारी सारी रोटी की शीट बन के रेडी है। ये हमने ऑयल लिया है, हमने जैतून का तेल यूज़ किया है। आप चाहें तो आप कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ये हमारी सारी रोटी की शीट तैयार हो गई है। अब हम एक रखते जाएंगे, उसके ऊपर ऑयल लगाते जाएंगे और ऑयल लगाने के बाद इसको अच्छे से पूरी रोटी पर लगा के इसके ऊपर से हल्का सा आटा छिड़केंगे और उसके बाद दूसरी रोटी की शीट रखते जाएंगे, एक के ऊपर एक लेयर लगाते जाएंगे। इस तरह हमारी जितनी भी छोटी छोटी रोटियां हमने रेडी करी हैं वो एक के ऊपर एक लेयर लगती चली जाएगी और ये हमारी सारी लेयर लग गई हैं और एक रोटी की शक्ल हमने दे दिया है। इसको हम पहले हाथ से अच्छी तरह प्रेस करेंगे ताकि ये अच्छे से एक दूसरे से बराबर की हो जाए। अब हम बेलन की मदद से इसको अच्छे से पतला पतला बेल लेंगे। ये देखिए हमने इसको बेल लिया है। अब हम इसको तवे के ऊपर सेकेंगे। ये देखिए हमारे एक तरफ से सिक गई ये रोटी। अब हमने इसको पलट लिया है। उसके बाद हम इसकी शीट अलग करेंगे। ये देखिए हमने गरम गरम में इसकी सारी शीट अलग कर ली हैं, क्योंकि अगर हम गरम गरम में इसको अलग नहीं करेंगे तो ये ख़राब हो जाएंगी। तो इसके ऊपर हम गीला टिश्यू या कोई गीला कपड़ा रख देंगे। ये देखिए हमारी चिकन भी बनके रेडी है। हमने इसके रेशे कर लिए हैं और हमने ये आटे का लिक्विड तैयार कर लिया था शीट को पैक करने के लिए। तो चले आए हम बॉक्स पैटी की शक्ल देते हैं। सबसे पहले हम पूरी जो हमारी शीट हमने बनाई थी साबित, उसको रखेंगे। उसके बाद उसके अंदर हम ये चिकन का जो भी हमने ये रेडी किया है मसाला, ये डालेंगे। इसके ऊपर से एक चीज़ स्लाइस रखेंगे और फिर इसको अच्छे से बॉक्स की शक्ल देने के लिए पहले एक साइड से उठा के दूसरी साइड रखेंगे। इस तरह देखें ये हमारा पूरा बॉक्स रेडी हो जाएगा और हम आटे की मदद से इसको चिपकाते भी जाएंगे ताकि ये अच्छे से जुड़ जाए, खुले नहीं। ये देखिए इस तरह हमने सारे बॉक्स पैटी बना के रेडी कर लिए हैं और हम इसको अब फ्राई की तरफ लेके जाएंगे। हम ऑयल गरम करेंगे। इसको हम डीप फ्राई नहीं करेंगे, इसको हम नॉर्मल ऑयल में फ्राई करेंगे और हल्की आंच पे फ्राई करेंगे और 1 से 2 या 3 हिसाब से हम रखेंगे ताकि ये
टूटे नहीं और अच्छे से फ्राई हो जाए। इसको हल्की आंच में ही फ्राई करेंगे। ये देखिए हमारे मज़ेदार से बॉक्स पैटी बनके रेडी है। घर में ज़रूर ट्राई करें रमज़ानों में। और देखिए ये कितने क्रिस्पी बने हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करें और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।